नस्ल नए नए पेचीदा मसाइल पर अशार कह रही है, बड़े करीब से इन मसाइल को देख रही है और उसका हल भी तलाश कर रही है। बतौर सबूत आपकी मुलाकात एक ऐसे ही शायर से करवाने जा रहा हूँ जिसका नाम है अनस नबील। गजल और नज़म दोनों पर दस्तरस रखने वाला ये नौजवान शायर अनस नबील, इन्हें इस शेर से आवाज़ देता हूँ कि बाहर आई खिली कलियां हंसे तारे चले आओ, बाहर आई खिली कलियां हंसे तारे चले आओ, तुम्हें आवाज़ देते हैं ये नज़ारे चले आओ। अर्ज़ किया है कि जो है कमज़र्फ़ ऊंचा खुद को वो ऐसे बताते हैं, जो है कमज़र्फ़ ऊंचा खुद को वो ऐसे बताते हैं, जहाँ बस नाम काफ़ी हो वहाँ ओहदे बताते हैं। शुक्रिया। जो है कमज़र्फ़ ऊंचा खुद को वो ऐसे बताते हैं, जो है कमज़र्फ़ ऊंचा खुद को वो ऐसे बताते हैं, जहाँ बस नाम काफ़ी हो वहाँ ओहदे बताते हैं, जहाँ बस नाम काफ़ी हो वहाँ ओहदे बताते हैं। और ये मुल्क, हमारा मुल्क कौमी एकता की ज़मीन समझा जाता था, लेकिन आज क्या कुछ माहौल हो चुका है, शेख समात फरमाइएगा कि जहाँ बस नाम काफ़ी हो वहाँ ओहदे बताते हैं, जहाँ एक एक लुक़मे के लिए तलवारें खींचती हैं, जहाँ एक एक लुक़मे के लिए तलवारें खींचती हैं, वहाँ सब साथ खाते थे बड़े बूढ़े बताते हैं। के लिए तलवारें खींचती हैं, क्या मुताने वहाँ एक एक लुक़मे के लिए तलवारें खींचती हैं, वहाँ सब साथ खाते थे बड़े बूढ़े बताते हैं, वहाँ सब साथ खाते थे बड़े बूढ़े बताते हैं। गज़ल का ये शेर में कि कुछ उन लड़कों के जैसे हैं, कुछ उन लड़कों के जैसे हैं इशारे तेरी आंखों के, कुछ उन लड़कों के जैसे हैं इशारे तेरी आंखों के, जो एक भटके मुसाफिर को गलत रास्ते बताते हैं। कुछ उन लड़कों के जैसे हैं इशारे तेरी आंखों के, जो एक भटके मुसाफिर को गलत रास्ते बताते हैं। एक मतलब और एक दो शेर मैंने किया है कि खुशी के वक्त भी वो लग रहा था रोया हुआ, खुशी के वक्त भी वो लग रहा था रोया हुआ, था बाग़े वस्ल में फुरक़त का बीज बोया हुआ। खुशी के वक्त भी वो लग रहा था रोया हुआ, था बाग़े वस्ल में फुरक़त का बीज बोया हुआ। अजीज साथियों, टेक्नोलॉजी ने हमको बहुत कुछ दिया है, बहुत सारे हमारे फ़ायदे भी हुए, लेकिन इसके बहुत सारे नुकसान भी हुए। एक शेर पेश करता हूँ समाप्त होने कि खुशी के वक्त भी वो लग रहा था रोया हुआ, था बाग़े वस्ल में फुरक़त का बीज बोया हुआ, वो मेरे सामने है, वो मेरे सामने है और फ़ोन में गुम है, वो मेरे सामने है, वो मेरे सामने है और फ़ोन में गुम है, मिला है बरसों का खोया हुआ भी खोया हुआ। खूबसूरत शेर था, वाह, अरे वाह, बहुत मुबारकबाद, बहुत अच्छा, कामयाब कर दिया साहब, महफिल को कामयाब कर दिया, वाह, फिर बड़े था, बहुत अच्छा शेर, खुशी के वक्त भी वो लग रहा था रोया हुआ, था बाग़े वस्ल में फुरक़त का बीज बोया हुआ, वो मेरे सामने है, वो मेरे सामने है और फ़ोन में गुम है, मिला है बरसों का खोया हुआ भी खोया हुआ, मिला है बरसों का खोया हुआ भी खोया हुआ। गज़ल के शेर में देखिए कि वो रात ख्वाब में आया हुआ था मिलने मुझे, वो रात ख्वाब में आया हुआ था मिलने मुझे, मेरा नसीब था बेदार मैं था सोया हुआ। अरे क्या शेर था, वाह, फिर बड़े था, फिर बड़े, वाह, पेश वो रात ख्वाब में आया हुआ था मिलने मुझे, वो रात ख्वाब में आया हुआ था मिलने मुझे, मेरा नसीब था बेदार मैं था सोया हुआ, मेरा नसीब था बेदार मैं था सोया हुआ। एक मतलब दो शेर फरमाइए। अर्ज़ किया है कि बिल्कुल ताज़ा सर मोहतरम फसील नकीब साहब आपकी यहाँ पर बेवली साहब और तमाम शुरा इकराम की तवज्जो चाहता हूँ, बिल्कुल ताज़ा गज़ल कहीं भी नहीं पड़ी। ये हमारे लिए बड़ी सादत की बात है कि मैं उस्ताद मोहतरम के साथ सफ़र करने की साथ हासिल हुई और उनकी मौजूदगी में कलाम पेश कर रहा हूँ। पहली मरतबा गज़ल पढ़ रहा हूँ, समात फरमाइएगा, बिल्कुल ताज़ा शायर पढ़ रहा हूँ।
मुझसे एक नाअहल को अपना मसीहा कर लिया। मुझसे एक नाअहल को अपना मसीहा कर लिया। हाय रे बीमार उल्फत तूने ये क्या कर लिया। मुझसे एक नाअहल को अपना मसीहा कर लिया। हाय रे बीमार उल्फत तूने ये क्या कर लिया। हाय रे बीमार उल्फत तूने ये क्या कर लिया। टेक्नोलॉजी के एक मंफी पहलू को मैंने पिछले शेर में पेश किया था, अब एक मस्बत पहलू समाज फरमाइए। हाय रे बीमार उल्फत तूने ये क्या कर लिया। खींचकर तस्वीर अपने वालिदो फर्जंद की। खींचकर तस्वीर अपने वालिदो फर्जंद की मैंने अपने माजी मुस्तकबिल को यकजा कर लिया। खींचकर तस्वीर अपने वालिदो फर्जंद की, बहुत शुक्रिया। खींचकर तस्वीर अपने वालिदो फर्जंद की मैंने अपने माजी मुस्तकबिल को यकजा कर लिया। मैंने अपने माजी मुस्तकबिल को यकजा कर लिया। और शेर देखिएगा कि शानो दिल चाहने वाले के भारी हो गए। शानो दिल चाहने वाले के भारी हो गए। रोने वाले तूने अपना गम तो हल्का कर लिया। शानो दिल चाहने वाले के भारी हो गए। शानो दिल चाहने वाले के भारी हो गए। शानो दिल चाहने वाले के भारी हो गए। रोने वाले तूने अपना गम तो हल्का कर लिया। रोने वाले तूने अपना गम तो हल्का कर लिया। देखिए गजल में कुछ नए मसाइल पेश करने की मैं कोशिश करता हूँ। देखिएगा एक नया शेर पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ, कहाँ तक कामयाब हुआ हूँ। एक अलमिया है पेश कर रहा हूँ। समापना है कि रोने वाले तूने अपना गम तो हल्का कर लिया। खुद ना जो बन पाए बच्चों को बना डाला वही। देखिएगा, खुद ना जो बन पाए बच्चों को बना डाला वही, यानी जबरन हमने अपना ख्वाब पूरा कर लिया। अरे वाह वाह वाह। खुद ना जो बन पाए बच्चों को बना डाला वही, यानी जबरन हमने अपना ख्वाब पूरा कर लिया। यानी जबरन हमने अपना ख्वाब पूरा कर लिया। और आखिर में एक गजल के चंद शेर पेश करके जाना चाहूँगा। अब अर्ज किया है कि ये भी हमारे मुल्क के तनाजुर में, हालात के तनाजुर में, कि इस अर्ज किया है कि इस दिल नाजुक में नफरत और जलन की परवरिश। इस दिल नाजुक में नफरत और जलन की परवरिश। मोम के पुतले में मत कीजिए अगन की परवरिश। इस दिल नाजुक में नफरत और जलन की परवरिश। मोम के पुतले में मत कीजिए अगन की परवरिश। मोम के पुतले में मत कीजिए अगन की परवरिश। और ये देखिएगा मुशाहिदा कि मुश्किलों में साथ देना वहशियों से सीखिए। मुश्किलों में साथ देना वहशियों से सीखिए। शेरनी कर सकती है नन्हे हिरन की परवरिश। मुश्किलों में साथ देना वहशियों से सीखिए। शेरनी कर सकती है नन्हे हिरन की परवरिश। और ये शेर भी देखिएगा, ये पैगाम इस शेर के जरिए देना चाह रहा हूँ कि शेरनी कर सकती है नन्हे हिरन की परवरिश। हो बशर तो भूखी प्यासी रूह पर भी ध्यान दो। हो बशर तो भूखी प्यासी रूह पर भी ध्यान दो। जानवर भी वरना कर लेते हैं तन की परवरिश। हो बशर तो भूखी प्यासी रूह पर भी ध्यान दो। हो बशर तो भूखी प्यासी रूह पर भी ध्यान दो। जानवर भी वरना कर लेते हैं तन की परवरिश। जानवर भी वरना कर लेते हैं तन की परवरिश। और इस शेर में तमाम शोरा की तरफ से पेश करना चाहता हूँ कि जानवर भी वरना कर लेते हैं तन की परवरिश। शायरी क्या है उसको पेश कर रहा हूँ कि जानवर भी वरना कर लेते हैं तन की परवरिश। शायरी मेरी उसी में ले रही है खुल के सांस। शायरी मेरी उसी में ले रही है खुल के सांस। शायरी मेरी उसी में ले रही है खुल के सांस। अपने अंदर की है मैंने जिस घुटन की परवरिश। शायरी में है खुल के सांस। क्या बात है शायरी मेरी उसी में ले रही है खुल के सांस। शायरी मेरी उसी में ले रही है खुल के सांस। अपने अंदर की है मैंने जिस घुटन की परवरिश। बहुत बहुत शुक्रिया।